मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। मगर लाडले गो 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 गो। वो अलग ही लेवल का बंदा था। चल झूठा। अच्छा ठीक है, समझ गया। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? क्यों? क्या हुई? कोई आपसे प्यार क्यों करेगा? कारण नरेंद्र मोदी। क्यों भाई, साउंड इफेक्ट को सुन के बहुत ही मज़ा आया होगा। और अगर आपने अपनी कॉमेडी वीडियो में यूज़ कर लिया तो आपकी वीडियो डेफिनेटली वायरल होगी, क्योंकि ये ऐसे मेम्स ऐसे साउंड इफेक्ट हैं जो अभी के टाइम पे बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है और हर कोई अपनी कॉमेडी वीडियो में इन्हीं मेम्स इन्हीं साउंड इफेक्ट का यूज़ कर रहा है। तो आप भी अपनी वीडियो में इन सारे साउंड इफेक्ट का यूज़ कर सकते हो विदाउट कॉपीराइट क्लेम के। लेकिन अगर तुम्हें और भी साउंड इफेक्ट चाहिए अनलिमिटेड, तो चलो मैं तुम्हें बताता हूँ कि कहाँ मिलेगा। तो उसके लिए सिंपल से आपको अपने गूगल को ओपन करना है। देखो, गूगल को ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च का आइकन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट कॉम, ठीक है। सिंपल से ये जो पहली वाली वेबसाइट आएगी, क्या करना है आपको इस वाली वेबसाइट पे ही क्लिक करना है। इस वाली वेबसाइट पे क्लिक करके आपको यहाँ पे इसको ओपन करना है। अब यहाँ पे देखो गाइस, आपके सामने ये सारे बहुत सारे बटन दिखाई देंगे, ठीक है। अब ये बटन नहीं है, ये आपके मेम्स है, ये आपके साउंड इफेक्ट हैं। चलो मैं तुम्हें एक दो प्ले करके दिखाता हूँ, ठीक है, सुनाता हूँ। तो यहाँ पे देखो, आपको एक एक करके क्लिक करके आप जैसे ही सुनोगे ना, यहाँ पे देख सकते हो सारे साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पे प्रॉपर सुनाई देंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको आप अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हो। अब इसको डाउनलोड कैसे करना है, चलो वो तुम्हें बता देता हूँ। तो सिंपल से क्या करना है गाइस, डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे देखो एक ऑप्शन हर एक साउंड इफेक्ट के नीचे दिखाई दे रहा है तुम्हें, शेयर वाला, ठीक है। तो क्या करना है, इस शेयर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। शेयर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो आपका जो भी बहुत सारे ऑप्शन खुल के आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे मिलेगा तुम्हें डाउनलोड फाइल का ऑप्शन, ठीक है। तो क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड फाइल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और ये आपके गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप अपनी वीडियो में एडिट करते समय यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से आप अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हो। तो आशा करता हूँ ये वाली वीडियो तुम्हें समझ में आई। और अगर तुम्हें जैसे कि मूवी वाली साउंड इफेक्ट चाहिए तो आप कमेंट कर देना, मैं तुम्हें मूवी वाली साउंड इफेक्ट का वेबसाइट बता दूंगा। तो मिलते हैं भाई एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।